नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर स्मिता आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे विंटर सीज़न में होने वाली सर्दी, खांसी, ज़ुकाम और बदन दर्द के बारे में, और इन कंडीशन में कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन आपकी यूज़ करती है, आपकी हेल्प कर सकती है, वो मैं आज आपको बताऊंगी। अगर आपको आपके घर में किसी भी व्यक्ति को सर्दी, खांसी या ज़ुकाम हो गया हो तो आपको प्रॉपर हाइजीन मेंटेन रखने की बहुत ज़रूरत है। अगर आपको सर्दी, खांसी या ज़ुकाम इन तीनों में से कुछ भी हो गया हो तो आपको हैंकरचीफ यूज़ करना है या तो फिर टिश्यू पेपर यूज़ करना है। जब जब आप नोज़ ब्लो करते हो तब उसके बाद आपको बार बार हाथ धोने की ज़रूरत होती है, और आपको ये करना ही चाहिए क्योंकि स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन का एक वे होता है। इसके थ्रू स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन बढ़ता है, इन्फेक्शन के चांसेस बहुत हो जाते हैं। फिर अगले पेशेंट, अपने घर के बाकी लोग भी सर्दी, खांसी, ज़ुकाम से परेशान हो सकते हैं। और देर ना करते हुए आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत है। तो आज मैं बताऊंगी आपको ऐसी कुछ कारगर होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि आपको सर्दी, खांसी, ज़ुकाम में राहत देगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहली मेडिसिन है एकोनाइट। अगर आपको सडनली ठंड लगने लगे, अचानक से आपको ठंड लगने लगे और आपके नाक से पानी पानी निकलने लगे, आपको छींके आने लगे, हल्का सा बुखार भी हो, तो आप एकोनाइट 30 पोटेंसी में यूज़ कर सकते हो, दिन में 3 बार 2-2 बूंद। ये एक्यूट कंडीशन के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन है आर्सेनिक। अगर आपको सर्दी हो, खांसी हो और उसके साथ ही अगर आपके पेट में भी खराबी हो, साथ ही में आपको बेचैनी भी फील हो रही हो, यानी पेशेंट को रेस्टलेस फील हो रहा हो, तो और गर्म पानी पीने पे या फिर बॉडी को कवर करने में आपको राहत मिलती हो, तो इस कंडीशन में आप आर्सेनिक 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार 2-2 बूंद आप यूज़ कर सकते हो। आर्सेनिक एक्यूट और क्रॉनिक केसेस दोनों में भी बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। नेक्स्ट मेडिसिन है नाइट्रम्यूर। अगर आपको सुबह उठते ही छींके आ रही हो और नाक में से पानी पानी निकल रहा हो, वाटरी डिस्चार्ज निकल रहा हो, और आपको एलर्जी की भी शिकायत हो साथ में, तो आप नाइट्रम्यूर 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार 2-2 बूंद आप ले सकते हो। नेक्स्ट मेडिसिन है एलियम सेपा। अगर आपको छींके आ रही हो, आपके नाक से पानी पानी निकल रहा हो, साथ में आपके आँखों में से भी पानी पानी निकल रहा हो, और आपके आँखों में चुभन महसूस हो रही हो, साथ ही में आपके छाती में बलगम कफ जम गया हो, तो इस कंडीशन को दूर करने के लिए एलियम सेपा बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो एलियम सेपा 200 पोटेंसी में रोज़ाना सुबह खाली पेट 2 बूंद आप ले सकते हो। अगली मेडिसिन है हिपारसल्फ। ये हिपारसल के पेशेंट में क्या होता है कि पेशेंट को गले में कुछ अटका सा महसूस होता है, साथ में टॉन्सिलाइटिस की भी शिकायत होती है, और सारी कंप्लेंट्स जो है वो ठंड से बहुत ही बढ़ती है, यानी पेशेंट जो है वो एक्सट्रीमली सेंसिटिव टू कोल्ड होता है। अगर ये सिम्टम आपके मैच होते हो तो आप हिपारसल 30 पोटेंसी का यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट मेडिसिन है इपिकैक। ये मेडिसिन बच्चे में होने वाले और बड़ों में होने वाले कफ के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। अगर बच्चे के छाती में कफ जम गया हो और जब बच्चे रात में सोते हो और सोने के बाद अगर खरखर आवाज़ आती हो और बच्चे मुंह से सांस लेते हो, तो आप इपिकैक का यूज़ कर सकते हो। इपिकैक गले में से छाती में से कफ को बाहर निकालने के लिए बहुत ही यूज़फुल होती है, एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है ये कफ के लिए। तो इपिकैक 200 पोटेंसी का आप यूज़ कर सकते हो। अगर थोड़ा सा भी वेदर चेंज हुआ तो आपको अगर खांसी हो, सर्दी हो, तो आप इस कंडीशन में कलकेरिया कार 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार 2-2 बूंद आप ले सकते हो। अगर यानी कभी भी थोड़ा सा भी वेदर चेंज हुआ है, चेंज ऑफ वेदर के वजह से अगर आपकी कंप्लेंट्स बढ़ती हो और आपको एलर्जी होती हो, छींके आती हो, सर्दी होती हो, तो आप कलकेरिया कार का इस्तेमाल अवश्य करें। लास्ट मेडिसिन है ब्रायोनिया। अगर आपको सर्दी हो और साथ में सर्दी हो, ज़ुकाम हो और साथ में आपको सूखी खांसी हो,
और जब आप नाक ब्लो करते हो, नोज़ ब्लो करते हो, नाक साफ करते हो, तब आपको शार्प हेडेक होता हो, यानी सर्दी खांसी के साथ साथ अगर आपको सीवियर हेडेक हो तो आप ब्रायोनिया 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार 2-2 बूंद आप ले सकते हो। तो ये थी कुछ कारगर होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि आपको सर्दी खांसी ज़ुकाम में राहत देगी। इनके अलावा सर्दी खांसी ज़ुकाम के लिए कई बहुत सारी मेडिसिन है होम्योपैथी में, लेकिन जो कुछ भी मेडिसिन मैंने आपके साथ शेयर की है, अगर उसमें से अगर आपके कुछ भी सिम्टम मिलते हो तो आप इन मेडिसिन का इस्तेमाल अवश्य करें। लेकिन सभी मेडिसिन आपको खाने की ज़रूरत नहीं है, जो सिम्टम आपका मैच होता हो बस वही मेडिसिन आपको खानी है। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सर्कुलेट करें। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।